फाइनली आज वो दिन आ ही गया जब हम लोग फैमिली ट्रिप करने वाले हैं और स्पेशल प्लेस है। इतने दिनों से इंतज़ार था, ख़त्म हो गया। आज हम लोग जा रहे हैं फैमिली के साथ माथेरान। तो आप लोग है ना सजेस्ट करो फटाफट के माथेरान में हम लोग को कौन सी होटल का एक्सप्लोर करना चाहिए, कौन सा फूड खाना चाहिए, कौन सी स्पेशल प्लेस है जहाँ पे पब्लिक डिमांड है हम लोगों को जाना चाहिए। तो अभी फ़िलहाल में हम लोग हैं दादर रेलवे स्टेशन पे, निकल रहे हैं माथेरान के लिए। तो फटाफट जाओ, कमेंट सेक्शन में अपने अपने सजेशन दे दो। और रेहान है साथ में, फुल इंजॉय करने के लिए तैयार। समीरा है, तो फुल इंजॉय करने वाली है। आप लोग पूरी सीरीज़ को देखना, सपोर्ट करना, लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट जरूर करना।